हेलो फ्रेंड्स, ये जो आपने इंट्रो अभी हमारे साथ देखा है, ये है हमारी अपकमिंग फर्स्ट प्रीमियम इलेक्ट्रिक बाइक फ्रॉम टेलीपोर्ट। इट्स अ पाकिस्तानी स्टार्टअप और इसकी अनवीलिंग होने जा रही है 21 दिसंबर 2020 को। और आज इस वक्त हमारे साथ हैं टेलीपोर्ट के फाउंडर और सीईओ मोहिउद्दीन खान। वेलकम मोहिउद्दीन। Thank you so much for the nice introduction. Um, it's been a great pleasure to interact with you and to be on your show. I look forward to answering your questions. थैंक्स अ लॉट मोहिउद्दीन। सो सबसे पहले मोहिउद्दीन के पाकिस्तान में इलेक्ट्रिक व्हीकल और बाइक्स ये एक एलियन कॉन्सेप्ट है, तो आपको इसका ख्याल किस तरह आया? इसका ज़रा थोड़ा बैकग्राउंड थोड़ा सा हमें बताएं। Sure. Basically, story all of a sudden start we being uh, being curious about electronics बचपन से ही बट एक दिन मेरे पास कोई मोटर पड़ा हुआ था जो खिलौनों में होते हैं एंड आई थॉट इफ आई कुड कनेक्ट दैट विद एन विद अ साइकिल तो वो तो मैंने कोशिश की लेकिन वो मोटर केपेबल ही नहीं था कि वो साइकिल को जो है तो चला पाए। तो यहाँ पे हमारे पेशावर में एक मार्केट है, कारखानों मार्केट, जहाँ पे चाइना से और बाहर मुल्कों से स्क्रैप जो वहाँ से स्क्रैप हो जाता है तो वो यहाँ आ जाता है। तो मैं गया वहाँ पे, एक मैंने सबसे सस्ती और ख़राब जो इलेक्ट्रिक साइकिल वहाँ पे थी वो मैंने ढूंढी और आप यकीन करें मैं उसको बोरी में मैं उठा के लाया। मैंने 8,000 रुपए की ली और उसका मकसद ही ये था कि उसको मैं पहले फिक्स करूं और फिर उसके बाद मैं असेस करूं कि भाई ये हमारे रोड्स पे है क्यों नहीं, वजह क्या है। कोई वजह तो होगी, हम 2012-2013 से देख रहे हैं कि भाई इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आ गए, अब तो आ ही रहे हैं लेकिन अब तक क्यों नहीं है। तो मेन बात जो मुझे पता चली, एक दिन मैं जा रहा था अपने हॉस्पिटल, तो मैंने नई बैटरी लगाई थी, लेड एसिड बैटरी, और कोई 5 किलोमीटर ही उसने मैंने ट्रेवल किया होगा कि बैटरी जो है तो वो डाउन हो गई। वहां पे जो है तो आइडिया स्पार्क हुआ कि बैटरी का मसला है। एंड since then I've been making lithium ion batteries. At that time यहाँ पे lithium ion batteries कोई नहीं बनाता था and only hobbyist और final year projects वाले और electric vehicle enthusiasts ही order करते थे। तो पूरे पाकिस्तान से ही मैं orders लेता था and I sold a lot of batteries. I can't count them right now, लेकिन 3 साल तक मैं बैटरियां ही बेचता रहा लिथियम आयन और उनका फीडबैक भी लेता रहा। And from those batteries I generated revenue of around 2 million, which I then reinvested in teleport throughout the time। and वहाँ से फिर मैंने पिछले साल मॉडल T1 पे प्रॉपरली काम स्टार्ट किया। I onboarded a team with a mechanical engineer in my team, electrical और एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर। तो टीम मैंने बनाई एंड फ्रॉम देयर ऑनवर्ड्स कोविड में सारी हमारी प्रोग्रेस ही होती रही है। ग्रेट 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 टू हियर दैट। सो इसके बाद जो आपका इस वक्त जो मॉडल लॉन्च कर रहे हैं इसका इलेक्ट्रिक बाइक का, इसका T1 नाम है। तो T1 की थोड़ी सी आप मॉडल टी स्पेक्स, इसका क्या थोड़ी सी स्पेक्स के बारे में बताएंगे? Sure, sure. Model T1 basically we got in order to save time. Uh, we had this in mind कि हमने ना CD70 के फ्रेम को देखना है, ना हमने हैवी बाइक के फ्रेम को देखना है, और ना हमने साइकिल बनानी है। और ये चीज़ें हमें पता चली सर्वे करके, क्योंकि आप हैवी बाइक का लुक देते हैं तो उसकी परफॉर्मेंस आप फिर रीच नहीं कर पाते। आप CD70 में लगाते हैं तो वो इलेक्ट्रिक बाइक लगती ही नहीं है, और अगर आप साइकिल में लगाते हैं तो वो तो फिर बाइक ही नहीं लगती, वो इलेक्ट्रिक साइकिल हो जाती है। तो बहुत सारे डिज़ाइंस हमने देखे अराउंड द वर्ल्ड जितने हमें मिले, वी टुक इंस्पिरेशन फ्रॉम अ लॉट ऑफ देम। और इन ऑर्डर टू सेव टाइम एक चीज़
एक चीज़ जो कि बहुत मुश्किल भी थी लेकिन करनी पड़ी, वो ये कि हम यहाँ पे अक्सर बैठ जाते हैं कि भाई कोई नई चीज़ बनाएंगे, नया कुछ इजाद करेंगे, उसी में बैठे रहते हैं. हम्म, तो rather than just starting from a cycles frame, uh, we looked at the best designs we could find, and we built that here. We built the 3D model, and we made all the measurements, जो wheel base हो गया, ground clearance हो गई, seat height हो गई, suspension load कितना carry कर सकता है, वो सारी चीज़ें we optimize them according to Pakistan's needs. और फिर मैं आपको उसके स्पेक्स बता देता हूँ. बेसिकली 3000 वाट ब्रशलेस डीसी मोटर हम यूज़ कर रहे हैं, जिसका तकरीबन 140 टू 150 न्यूटन मीटर जो है तो टॉर्क है. हम्म, पीक पावर 9000 वाट्स तक है, और 0 to 60 किलोमीटर्स पर आवर तकरीबन 4-5 सेकंड्स में चली जाती है. नाइस. ड्यूरिंग टेस्टिंग कल्टस और मेहरान को इजीली बीट कर देती है, 0 to 60 किलोमीटर पर आवर के बीच में. गुड. या. और वो वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूंगा. अच्छा, SN4 मॉडल T1 जो आपका भी ये प्रोटोटाइप नज़र आ रही है, तो दिस इज़ द फोर्थ वर्जन ऑफ मॉडल T1. और इनको हमने नाम बेसिकली स्टार शिप के जो नाम है, जो अच्छा. इलॉन मस्क के शिप्स हैं, SN1, SN2, SN3, एंड दिस इज़ द SN4. जो कंज्यूमर वर्जन होगा तो वो हमारे लिए SN5 होगी, लेकिन द मॉडल इज मॉडल T1. टॉप स्पीड इसकी अराउंड हमने 75 to 80 किलोमीटर्स पर आवर पे लिमिट की हुई है, दो इट कैन गो अप टू 100 किलोमीटर्स पर आवर. चार्जिंग टाइम 3 to 4 आवर्स में 0 से 100 तक फुल चार्ज हो जाता है. रिमूवेबल बैटरी है, बाइक के अंदर चार्ज कर सकते हैं, बाइक से निकाल के आप कमरे में ला के चार्ज कर सकते हैं. मैग्नेटिक मैगसेफ की तरह कनेक्टर है चार्जर का. There is a feature that we are introducing for the first time to tackle the issue of कि अगर रास्ते में चार्ज खत्म हो जाए तो क्या करेंगे. द मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चन. तो पहली बात तो ये कि रास्ते में चार्ज खत्म क्यों हो रहा है. आप घर घर से निकलते वक्त आप देखते नहीं हो, या फिर गाड़ी में पेट्रोल खत्म हो जाए, आप घर फोन करो कि बाबा पेट्रोल खत्म हो गया, तो वो आपको फिर जो जवाब देंगे, तो फिर आपको पता चल जाएगा कि रास्ते में खत्म होता है तो क्या. बट स्टिल वी हैव इंक्लूडेड अ फीचर के विद द मैग्नेटिक कनेक्टर, इफ आपके साथ साइड पे मॉडल T1 एक और जा रही है, आप उसके साथ अपनी बाइक उस मैग्नेटिक केबल के थ्रू कनेक्ट कर दो, एंड यू कैन शेयर द चार्ज टिल यू रीच अ चार्जिंग स्टेशन, या फिर आप करीब कहीं पहुंच जाओ. तो और इवन इफ वो डिटैच भी हो जाए तो देयर इज नथिंग टू वरी अबाउट. मैग्नेटिक है, वो डिस्कनेक्ट हो जाएगी. इसके अलावा मैन्युफैक्चर्ड ये फ्रेम फ्रॉम स्क्रैच पाकिस्तान में, पूरी बॉडी चेसिस का, ये साइड पे कवर्स, लोगो, पेंट वगैरह सारा कुछ. टायर्स आर पाकिस्तानी, रिम्स आर पाकिस्तानी. कुछ चीज़ें इस तरह हैं, फॉर एग्जांपल लाइट, एलईडी जो DRL लगी हुई है, उसमें प्रोजेक्टर लैंप है, तो उसमें हम नहीं जाना चाहते थे कि हम इसको भी अब फ्रॉम स्क्रैच बनाएं. नहीं, उसकी वो तो जरूरत नहीं रेडीली है. अवेलेबल है हाँ, ये कि मार्केट में, वो जहाँ से टाइम आपका फालतू में ज्यादा वो होता है. फालतू में जाया होगा, बिल्कुल. व्हील को रीइन्वेंट करने की ज़रूरत नहीं थी. तो बैटरी के सेल्स जो हैं वो आपको शायद ये पीछे एक छोटी सी बैटरी नज़र आ रही जी, होगी, जी. ये सेल्स ये पाकिस्तान में नहीं अवेलेबल. बाकी इसको यहाँ पे असेंबल करना और पूरा बैटरी पैक बनाना वो भी हम ही कर रहे हैं, और सर्विस और मेंटेनेंस जो है और रिपेयर वो भी हम प्रोवाइड करेंगे, आफ्टर सेल्स सर्विस. ग्रेट. ये तो बहुत अच्छी खबर, और जो स्पेक्स हैं और डिटेल्स जो गई हैं इतनी हाई परफॉर्मेंस, इंशाल्लाह ये जब रोड पर आएगी. इसके अलावा भी बहुत सारी हैं. अच्छा. GPS भी जी. है, LCD स्क्रीन भी है, रीजनरेटिव ब्रेकिंग भी है, इलेक्ट्रॉनिक ABS भी है, क्रूज कंट्रोल भी है. ये तो टेस्ला, बहुत सारी और चीज़ें. टेस्ला पाकिस्तान ये तो बनने वाला है. इंशाल्लाह. हाँ, इंशाल्लाह इंशाल्लाह. नहीं, बहुत अच्छा हुआ है कि यही है, इतनी हाई फाई उसका डिज़ाइन. सबसे पहले जो मैं एक कॉन्सेप्ट आता है इलेक्ट्रिक बाइक्स का या कुछ, उससे लगती है कि एक सिंपल सी, उसके एक होते वाव फैक्टर नहीं आता. फ्यूचरिस्टिक वाली बिल्कुल. नहीं होती.
बिल्कुल। अब इसको जब सर्वे वीडियो जब हमने देखी ना, किया था तो उसमें एक क्वेश्चन था कि हमने सारे फीचर्स बता के और फिर एक क्वेश्चन हमने पूछा कि ये सारे फीचर्स अगर ना भी हों लेकिन बाइक के लुक्स इस तरह हो कि वो हेड टर्नर हो, तो फिर क्या? तो फिर वो सारे फीचर्स छोड़ के लोग जो है तो इस पे क्लिक कर रहे थे। सारे लोगों का जो फीडबैक था वो डिज़ाइन ही था। पाकिस्तान में यही में डिज़ाइन इज़ अ बिग फैक्टर कि हम लोग सीधी बात है, जो यूथ तो करते ही इसलिए वो एफिशिएंसी से ज़्यादा इस पे देखते हैं स्टाइल और ये, और इसको देख के भी ये कि इसको आप बिल्कुल, देखते हो ना फर्स्ट, इट्स लाइक कि ये वाकई आपने कहा ना वो स्टारशिप्स और वहाँ का स्टार वॉर्स, उसका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा आता है जहन में, इसकी जो बाइक का है ना, बिल्कुल, थोड़ा इंटरनेशनल स्टाइलिंग है। बिल्कुल। अब आई बिलीव कि हम यहाँ पे जिस तरह के मेहरान का आप अगर बॉडी का शेप देखें तो कब से चला आ रहा था वही शेप। हम्म भाई चेंज करें, आप देखें दुनिया में क्या हो रहा है, लोग क्या चीज़ें बना रहे हैं, उसी को ला के आप यहाँ पे इम्प्लीमेंट करें। क्यों बैठे हुए हैं कि भाई ये तो ये डिज़ाइन तो इसका हो गया, ये उसका हो गया। आप यहाँ पे चाइना देखें, कॉपी कर लें, कॉपी कॉपी भी नहीं हो रहा। कौन सी लैम्बोर्गिनी कॉपी हो गई, कौन सी यहाँ पे फरारी कॉपी हमने कर ली। चाइना कॉपी करते करते अब पिछले दिनों उन्होंने वो फ्यूजन रिएक्टर भी बना दिया, हम्म सूरज भी कॉपी कर लिया बिल्कुल यहाँ पे दुनिया में। बिल्कुल तो ये दैट्स समथिंग दैट वी नीड टू चेंज। ये, वरना हम जो है तो अंधेरे में बैठे होते कि भाई लाइट भी किसी और ने बना ली है, वो भी हम बनाएंगे तो वो तो कॉपी हो जाएगा। हम्म, तो हमें इंस्पायर होना चाहिए अच्छी डिज़ाइंस और अच्छे जो अच्छी कंपनीज हैं और नई टेक्नोलॉजी है, और हम्म, उसको अपने मुल्क के अंदर ही मैन्युफैक्चर और फिर उसको अपने नीड्स के अकॉर्डिंग एडजस्ट करना चाहिए। इंशाल्लाह जब ये जब खुद नए टैलेंट्स और ये यंगस्टर या सब कंपनीज आएंगी पाकिस्तानी, तो ये उनको भी कॉर्पोरेट्स को भी पुश करेंगी। असल में अभी सब हैं, सब अपने कंफर्ट जोन में है, तो कोई करने compete करने वाला ही नहीं है ना, तो अब इंशाल्लाह होगा तो खुद ही बिल्कुल, इंशाल्लाह इन चीज़ों में होगा। इंशाल्लाह। अब एक क्वेश्चन ये आया था कि आप इस वक्त जो कर रहे हैं साथ, वो एनआईसी में सेटअप आपने किया हुआ है, तो अ, जी, हम्म जी। तो एनआईसी का क्या रोल है, और एनआईसी के बारे में थोड़ा बताएं कि इसके कितनी आपको हेल्प मिली एनआईसी के थ्रू। जी। एनआईसी बेसिकली एक इंक्यूबेशन सेंटर है जहाँ पे इफ़ यू हैव गॉट a good idea, business idea that's worth supporting and putting time and value in, तो आपको एनआईसी जैसे इंक्यूबेशन सेंटर्स जो है थ्रू आउट पाकिस्तान, आपको वहाँ पे मेंटोरिंग भी मिलती है, आपको वहाँ पे वर्क प्लेस भी मिल जाता है। आपको ग्राफिक डिज़ाइनिंग की ज़रूरत है, फॉर एग्जांपल यू कैन गेट असिस्टेंस रिगार्डिंग टू दैट। आपको अब चूंकि मैं एमबीबीएस का स्टूडेंट हूँ, मैं एमबीए का स्टूडेंट नहीं हूँ, हम्म तो एनआईसी में हमें फाउंडर इंस्टीट्यूट का जो करिकुलम है वो सारा 6 महीने का वो करवाया गया। उसके अलावा एक असाइंड कोच होता है जो आपको आपकी स्टार्टअप के मुताबिक आपको गाइड करता है। तो एनआईसी हैज़ प्लेड एन इम्पॉर्टेंट रोल इन गाइडिंग मी थ्रू आउट दिस जर्नी। लेकिन वो भी आपको ये कहते हैं हम गाइड करेंगे, हम आपको हाथ पकड़ के आपको नहीं लेकर जा सकते। आप वहाँ पे भी काम नहीं करेंगे तो एनआईसी से आप कुछ अगर कुछ हेल्प नहीं मांगेंगे, वो आपको बिल्कुल फ्री में जो है तो ऐसा नहीं है कि वो आपके बिजनेस को हम्म जो भी रेडी को भी आप वो जो है तो रेस्टोरेंट बना देगा। आपको खुद कुछ करना होता है, तो वो फिर आपको बहुत वैल्यू प्रोवाइड नहीं करते हैं एंड सपोर्ट करते हैं। इन इंशाल्लाह। और ये जो इनिशिएटिव आप आजकल काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान में हो रहा है, ग्रीन पाकिस्तान और इलेक्ट्रिक, इसको प्रमोट किया जा रहा है, नई जो गवर्नमेंट है हमारी, तो इससे भी आपको कुछ आप अभी बात मेरी हमारी हो रही थी ऑफ द रिकॉर्ड के मिनिस्टर्स और इनकी, तो आपने कोऑर्डिनेटर फवाद चौधरी साहब, इनके कुछ आपको सपोर्ट वगैरह का कुछ गवर्नमेंट की तरफ से असिस्टेंस का कुछ है? गवर्नमेंट की तरफ से सपोर्ट इन टर्म्स ऑफ अगर वो जो है तो शाबाशी दे तो बिल्कुल।
वो है ईवी पॉलिसी में जो सब्सिडीज इंसेंटिव्स हैं। उसके अलावा टू बी ऑनेस्ट टिल नाउ, एटलीस्ट टिल नाउ, एनआईसी और मैं खुद जो कर रहा हूँ उसके अलावा देयर इज नथिंग टिल नाउ दैट आई कैन टॉक ऑफ। श्योर, इंशाल्लाह ये अनवीलिंग के बाद उम्मीद है कुछ लोगों के एक्सपोजर के बाद इंशाल्लाह। कुछ हो। चलें इंशाल्लाह। दूसरा मैं ये कह रहा था कि काफ़ी यंगस्टर्स वगैरह के आइडियाज़ होते हैं, सब बहुत सारा करना चाहते हैं, लेकिन इसी वजह से वो रुके रहते हैं कि किस तरह होगा, क्या होगा। एक यंगस्टर में यही बहुत खौफ है कि किस तरह हम नाकाम हो जाएंगे करके। तो इसके हिसाब से क्या, क्योंकि आपका मैं देख रहा हूँ एमबीबीएस से लेकर इतने इयर्स का जर्नी और इंशाल्लाह एक अनवीलिंग तक पहुंच रहे हैं, तो क्या एक मैसेज यंगस्टर्स के हिसाब से? अ, मुझसे ये सवाल जब पूछा जाता है या अक्सर फ्रेंड्स पूछते हैं जो कि खुद भी अपना कोई स्टार्टअप स्टार्ट करना चाहते हैं, व्हेन दे से कि हमारे पास टाइम नहीं है, तो आई थिंक वो ये सवाल पूछते हुए जब उनको लगता है कि भाई टाइम नहीं है, मैं किससे पूछ रहा हूँ, तो टाइम अगर ना होता तो सबसे पहले मेरे पास नहीं होना चाहिए था। क्योंकि एमबीबीएस के साथ आप फिर इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग की पढ़ाई भी कर रहे हो और आपके कोर्स में ना इंक्लूडेड है, और आप उसमें फिर उस स्टार्टअप में पूरे पाकिस्तान में आपकी जो प्रोडक्ट है उस लेवल की प्रोडक्ट इस वक्त नहीं है। तो दैट्स समथिंग के लोगों को क्रेडिबिलिटी नज़र आती है जब वो पूछते हैं। तो मेरा मेरा पहला जो वो होता है कि प्रॉब्लम आपको क्या नज़र आती है, तो सबका मोस्टली जो मेजॉरिटी होते हैं उनका जवाब ये होता है कि मेरे पास पैसे नहीं है, तो मैं कोई बिजनेस कैसे स्टार्ट करूं। आई बिलीव आपको पैसों से ज़्यादा आपको एक एक ऐसे आइडिया की ज़रूरत होती है दैट इज़ वर्थ इन्वेस्टिंग इन। मेरे पास अगर 20,000 रुपये हैं और आप मुझे कोई ऐसा आइडिया बताएं कि मैं कहूँ भाई इसको तो पैसे दे दो, ये तो काम का बंदा है, तो मैं इन्वेस्ट करूंगा। लेकिन आपके पास कोई रेवोल्यूशनरी आइडिया तो हो, और वैसी आइडियाज आने के लिए आपको एक फ्रेमवर्क में होना पड़ता है जिसके अंदर आप सोच सको। अगर आप टिकटॉक से बाहर ही नहीं निकलोगे और स्नैपचैट से बाहर ही नहीं निकलोगे, गेम ऑफ थ्रोन्स देखते रहोगे, मनी ही देखते रहोगे, जो कि मैंने इन चीज़ों में से कोई भी चीज़ कभी नहीं की, और ऐसा भी नहीं है कि मैं लाइफ एंजॉय नहीं करता, लेकिन अगर इन चीज़ों से बंदा निकलता नहीं है तो फिर उसको कुछ नज़र नहीं आता कि भाई अच्छा ये भी पॉसिबिलिटी है, ये भी पॉसिबिलिटी है। आ, तो आपको थोड़ा एक्सप्लोर करना पड़ता है पहले। आप अगर मैं आपको कहूँ आप मुझे मेडिकल के बारे में सवाल पूछें, तो पहले आप मेडिकल की कुछ बुक्स में से कुछ ना कुछ देख के फिर सवाल आप कर पाएंगे। बिल्कुल। अगर आपको मेडिकल का कुछ पता ही ना हो तो फिर तो आप मुझसे सवाल भी नहीं कर सकते। तो वो सवाल आपके जहन में जब आते हैं और आप उसका आंसर ढूंढने लगते हो, तो उनका आंसर तब आपको मिलेगा जब आपके पास कंटेंट होगा। सिंपली आप वर्ड्स तभी बना पाओगे जब आपको एबीसी आती होगी, और सेंटेंसेस तब बना पाओगे जब आप एबीसी से वर्ड्स बना चुके होंगे। तो ऐसे नहीं होता कि आप आ जाओ और कहो कि भाई मैंने केएफसी खोलना है पाकिस्तान में। उसके लिए क्या चाहिए? पैसे के अलावा स्टार्ट एक आइडिया से होता है। आप नाम सोच के दिखाओ पहले। सबसे मुश्किल चीज जो इन द बिगिनिंग मेरे लिए थी वो नाम था। भाई मैं स्टार्टअप का नाम क्या रखूं? और वो इतनी मैटर करती है कि लाइक मैं बता नहीं सकता। एक साइड पे आपके पास फॉर एग्जांपल स्पीड बाइक हो और दूसरी साइड पे आपके पास मॉडल T1 हो, तो उसका भी बड़ा इफेक्ट होता है। और आप नाम सोचने लग जाओ तो देन यू रियलाइज कि वो कितना मुश्किल काम है। तो यू हैव टू सिट डाउन, यू हैव टू वर्क हार्ड। बिल्कुल भी आसान नहीं है, बिल्कुल भी। अगर लगता है किसी को कि आसान होता है तो आई वुड से कि इट्स नॉट इजी वर्किंग 70+ आवर्स अ वीक। और फिर जब आप इतना आगे आ जाते हो कि आपको लगता है कि भाई अब पीछे जाऊंगा तो सारा लूज करूंगा, तो एक ही रास्ता है कि आगे जाओ।
फिर आपको वो कंपेल करेगा कि आप उस मेहनत को आप ज़ाया भी नहीं कर पाओगे, कोई सपोर्ट करे ना करे, यू कैंट जस्ट लेट इट गो इन वेन। या, बिल्कुल। चले माशाल्लाह, ये कि इतना जर्नी गुजार के, और इससे मुझे लगता है जैसे आपकी बातों से इस जर्नी ने और मैच्योरिटी और आप में एज अ पर्सन के भी बहुत कंट्रीब्यूट किया है। बहुत आपको जो जो चीज़ मैंने सबसे ज़्यादा रियलाइज़ की वो ये थी कि मैं अक्सर लोगों को बताता हूँ कि आप जब बाहर निकलते हो घर से, तो व्हाट आई हैव फेल्ट हियर इन पाकिस्तान, आई होप इंशाल्लाह एक दिन ये डर नहीं होगा, लेकिन आप जब निकलते हो तो शार्क्स बैठे होते हैं, जिसको जो जिसका जो बस चले, यू ट्राई ट्राई टू गेट आउट ऑफ यू। हम्म। लेकिन ये आपको पता होना चाहिए कि ये चीज़ें होती हैं, यू यू हैव टू कम अक्रॉस लॉट ऑफ थिंग्स, बहुत सी चीज़ों में पैसे भी ज़ाया होते हैं, बहुत सी चीज़ें, मैंने बहुत सारी प्रोटोटाइप्स बनाई हैं और बहुत सारी फेल हुई हैं, but the only way to success is ke you keep trying again, and one day you'll have a product that's at least better than what you started with. नहीं, इंशाल्लाह यही यही होता है कि आप लगे रहो, हार्ड वर्क और कंसिस्टेंसी, और गिव अप नहीं करना। Absolutely. तो नहीं, और फिर इसका मैं वैसे जहन में आ रही थी चीज़ के घर वालों की कितनी सपोर्ट, और उनका क्या था कि एमबीबीएस करते करते क्या हो गया हमारे बेटे को, ये कहाँ चला गया। बिल्कुल, ये चीज़ सबसे पहली चीज़ थी जो मेरे ज़हन में भी थी, और चूँकि माय फादर इज़ अ डॉक्टर, मेरी बड़ी बहन डॉक्टर है, उनसे फिर छोटी जो है, मुझसे 2 बड़ी बहनें डॉक्टर हैं, फिर उसके बाद मैं भी एमबीबीएस कर रहा हूँ। हम्म। तो इन ऑर्डर टू कन्विंस माय पेरेंट्स के वो मुझे ये करने दें एंड आई कैन मेक समथिंग आउट ऑफ इट, I had to study also, and not get back in my studies. तो वो चीज़ मुझे साथ में अपने रिजल्ट्स और वो मैंने ख़राब नहीं होने दिए, फाइनल प्रोफ तक पहुंच गया हूँ, दैट इज़ वाई देव अलाउड मी टू कैरी ऑन विद माय प्रोजेक्ट्स। उसके अलावा मैं फिर बायोनिक्स में भी मेरा इंटरेस्ट शुरू से रहा है, तो प्रोस्थेटिक लिम्स एंड बायोनिक्स भी साथ में मैं नाइस। कर रहा हूँ, एंड इट्स शोइंग पॉजिटिव रिजल्ट्स। तो एज सच मेरे बाबा मेरी हेल्प तो नहीं कर सकते क्योंकि ही इज़ अ डॉक्टर हिमसेल्फ, लेकिन सपोर्ट करते हैं एंड अप्रिशिएट करते हैं, बिल्कुल। दैट्स गुड। ये बहुत अच्छा है, क्योंकि एक फैमिली से आपको कम से कम पॉजिटिव मोरल सपोर्ट भी मिले तो बहुत आपको फ़र्क पड़ता है उस चीज़ से। सबसे एंड पे हम सबसे आपको एक तो ऑल द बेस्ट कहना चाहते हैं कि इंशाल्लाह कि टेलीपोर्ट का ये अनवेलिंग, लॉन्च, और इंशाल्लाह प्री ऑर्डर्स बहुत सक्सेसफुल हो, और टेलीपोर्ट वन ऑफ द लीडिंग ब्रांड्स पाकिस्तान का बने और पाकिस्तान को इंशाल्लाह। रिप्रेजेंट करे इंटरनेशनल लेवल पे भी, इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। सो ऑल द बेस्ट मोहिउद्दीन फ्रॉम आवर Thank you साइड। so much. Thank you so much. थैंक यू।